My name is Dr. Bittu Mundra. I have started ModiCare around about 2.5 years ago. And today I'm here to explain my journey, how I started ModiCare and what ModiCare is and how I came in ModiCare. And now what is the theme that I have got from ModiCare and how to do it in my near future and coming future. What is the bright future of all the ModiCareans? That I am here to explain about it. First of all, thanks to all my uplines, Rekha ji, Girish ji, Mamta ji, Pradeep Verma ji, and Mrs. Priya Verma, who let me know how I came in ModiCare and what ModiCare is actually the thing. Because me and my husband were working in so many companies first, but we were not knowing the plan. No one explained us the plan, what the plan ModiCare is. Rekha ji came to me and she came along with Girish ji and Pradeep ji. They explained me so in such a well manner that I came to know actually what network marketing is. I have so many dreams and all the dream can be fulfilled by ModiCare. Pradeep ji explained me that. And so thanks of all and thanks to Priya ma'am, Girish ji who told me and let me come in ModiCare. Thanks for that. Now I am here. In past, I have joined ModiCare because I was very passionate to roam the world. That was the only my dream that I have to fulfill. But due to my work, my nature of work and not availability of time, I cannot do that. I can't roam place. My only dream was to roam foreign countries to passionate out there, but when more, and I can't do because of my work. When ModiCare came in my life, and Pradeep ji and Mamta ji and all they told me, Rekha ji, they told me that you are going to get a foreign trip every year in ModiCare. Then I found that, and that also free trip. Then I found that I can fulfill my dream from ModiCare. My ModiCare journey started around about 2.5 years ago. And from first of all, I started there and Pradeep sir told me, first of all, you should be a consumer. You should know about the products, what quality of products are they? Not only by my saying, but by using them. I started to use the product 1 month, 2 months, 3 months. And I found that the products are very good. I started again and again to repurchase the thing. And I also found that some amount of check was increasing in my bank because of ModiCare. At that time, I came to know that, oh, ModiCare pays also on purchasing. Otherwise, I used to only purchase and lost my money. But this time I found because of ModiCare that I can also earn money from ModiCare. I started to give all the health products of ModiCare accordingly to my patient, according to their requirement, and I found that the treatment has been for me to make the patient treat very easy. It helped me a lot. And thanks to ModiCare for such a good products in health, as I have dealt mainly with the health products. Later on, I found that the household products and other things were also very good. Slowly, I started to consume all the products one by one and started to gain their properties, to know about the product. Slowly and gradually I came to know that every product, even a small elaichi, which is a flavored elaichi that comes in ModiCare, the cheapest product, 50 rupees, and then came more cheap like masalas and all. They are very cheap. Nearly the range is near about the market range and we are earning a lot of money from that. We can earn more and more along with fulfilling our dreams. My dreams started to be fulfilled. I started to earn. Then within a year, I got a foreign trip from ModiCare. I went to Pattaya with so many people. I think around about 350 people were in my batch along with Pradeep ji, Rekha ji, Mamta ji. We enjoyed a lot in Pattaya, Thailand, when I found that I can also go on trip with my money, but this was more enjoying
as I got it, I found it that free trips are more good. Samir ji, who is the director of Modicare company, he well managed everything in Pattaya. We never have any problem over there. This made me more passionate to do work in Modicare. Then I got, after 1 year, I got the car fund also. Then I found it more interesting to do Modicare car fund. Although I have a car, but I told my husband, from Modicare, if I'm going to get a car, then why to take a small budget car? I will get it free of cost. So I have to take a car, which is a very good in model. So we decided, and I told Pradeep sir, I will take car from Modicare, and that is only the Audi that I will take from Modicare, because Modicare gets it free. So why to take the small budget car? Let's take it the big budget. The payment is made by Modicare, so not to worry in that. Then I came to know, I can also help people in Modicare. Gradually the year passed and I came to know new things from Modicare that I can do. I found it that Modicare, I can help other people also from Modicare. So I started to find the ladies, especially the ladies who were not earning and who have lost their dreams because of life and some problems in their life, and housewives who were, anyhow they have dumped their dreams. So I made them agree to do Modicare. Now those ladies who associated with me in Modicare, in my team, in Pradeep sir and Rekha ji, Mamta ji team, they are very happy as they are doing very well in Modicare. From my side, I do a lot of help to get them overcome every problems from any type of thing they want to need help in Modicare while doing the business. I have many ladies associated with me. In Hindi, somebody told me to speak in Hindi. I will speak in Hindi, but my Hindi is not so good. I will make a lot of mistake if I will do Hindi. Sorry, mute kiya sir. In Hindi, Mr. Mundra will speak with you all in Hindi. So I am speaking in English. And many things I have got in Modicare. Many things I have got in Modicare, that Modicare is very good. Each and every people can do Modicare very easily. The product range are very good. Everything is very good in Modicare. We can do everything in Modicare very easily and conveniently. I'm a housewife also. I'm a doctor also, along with a Modicarean also. I'm happy with Modicare because Modicare not only gave me foreign trips, cars, or a good amount of money. The best part of Modicare is that now I have a social life and a very huge family from Modicare. That is the main thing I got from Modicare, that I have a very huge and a very beautiful family, and it's like a garden in which all colors of flower are there. So it's from my side that I can say everyone, each and everyone can do Modicare and should do Modicare to fulfill their dreams. And now it's over to Mr. Mundra, who's going to speak in Hindi, those who want in Hindi also. Good Modicare morning. Good Modicare morning, sir. Sir, namaskar. कैसे हैं sir? बहुत बढ़िया sir. बहुत अच्छे लग रहे हैं आप. As usual, very smart. Thank you, sir. Thank you, sir. I just आपको follow कर रहा हूँ. Nothing else. Thank you, sir. Thank you. अब मैं आपको मैं अपनी कंप्लीट जर्नी मोदीकेयर में और मोदीकेयर का प्यार, मोदीकेयर का एंजॉयमेंट, क्या मोदीकेयर आपको दे सकती है वो मैं आपसे एक्सप्लेन कर रहा हूँ. आपको स्क्रीन शेयर करूंगा मैं, और स्क्रीन शेयर के साथ ही मैं अपनी सारी जर्नी आपको उसमें दिखाऊंगा और बताऊंगा. उससे पहले मैं आपको बताता हूँ कि मोदीकेयर में मैं कैसे आया. देखिए, मेरी वाइफ ने मोदीकेयर ज्वाइन कर लिया. प्रदीप सर का एक्सप्लेनेशन आपको पता ही है कि अगर उन्होंने किसी को एक्सप्लेन किया
तो वो ज्वाइन ना करे मैं समझता हूँ ये पॉसिबल नहीं है। और ऐसा ही कुछ हुआ मेरी वाइफ के साथ। इससे पहले मैंने बहुत सारी कंपनीज करी और बहुत सारी कंपनी में मैं नाम ही बोल देता हूँ, हर्बल लाइफ किया मैंने, वेस्टीज किया मैंने, डीएक्सएन किया मैंने, लेकिन मैं एज ए डॉक्टर हमेशा इसी तरह से लेता रहा जैसे मैं अनदर कंपनीज को लेता हूँ कि मैंने प्रोडक्ट लिए। हर्बल लाइफ से 2.5-2.5 लाख रुपए का प्रोडक्ट मैंने एक एक टाइम में उठाया। वेस्टीज से फ्लेक्स ऑयल में लेता था और 50 से 55 हजार रुपए का एट ए टाइम एक बार में लेता था। और यही सेम सिचुएशन डीएक्सएन के साथ था। डीएक्सएन का मैं नोनी लेता था और जो मोरंजी के नाम से आता था, और अब मोदी केयर इतना फेमस हो गया नोनी कि उन्होंने मोरंजी का नाम चेंज करके नोनिंजी कर दिया। अगर आप देखेंगे मोदी केयर का फेम को तो इतनी जबरदस्त कंपनी है लेकिन उन्होंने अपने नाम को चेंज के मोरंजी से नाम उन्होंने नोनिंजी कर दिया। अगर आप देखेंगे हमारे नोनी के बारे में अगर बात करूं तो 1 लीटर 465 रुपए का है और उनका नोनिंजी 250 ग्राम 650 रुपए का। तो बात यह है कि मैंने बहुत सारे कंपनीज को देखा बट मैंने कभी समझने और जानने की कोशिश नहीं करी, जैसा बिट्टू मैम ने भी आपको बताया। लेकिन फर्स्ट टाइम जब प्रदीप सर ने एक्सप्लेन किया चीजों को, मैंने देखा। और स्पेशली मैं मोदी केयर से मेरी जुड़ने की वजह दो है, एक है मल्टी विटामिन और एक है कि मैं एक बार मैम ने मुझे कहा, सर लोगों ने इवेंट ऑर्गेनाइज किया था आई थिंक इस्कॉन टेम्पल पे, तो मेरे वाइफ ने मुझे कहा कि आप ऐसा करें कि मुझे आप उस मीटिंग में छोड़ दें। तो मैंने कहा ठीक है मैं छोड़ दूंगा और उसके बाद मैं हॉस्पिटल चला जाऊंगा क्योंकि मुझे आई हैव नो इंटरेस्ट विद क्राउड, मुझे भीड़ भाड़ से मुझे कोई पसंद नहीं है मुझे लोगों के बीच में बैठना। एग्जैक्टली डॉक्टर था तो कुछ ऐसी ही बातें आ जाती है दिमाग में, डॉक्टरी पेशा ही ऐसा है। तो मैं वहां गया, मैं थोड़ा सा लेट हो गया पहुंचने में, तो मैंने कहा चलो मैं ऐसा करता हूँ अंदर चला जाता हूँ। तो मैं मैम के साथ अंदर गया और मैम के साथ अंदर जाने के बाद जो मैंने वहां क्राउड देखा, वो क्राउड एक मैं उसको भीड़ नहीं कह सकता, वो एक ऐसा क्राउड था जिसमें हमें ऐसा फील हुआ कि हम किसी अपने फैमिली के शादी में आए हो। और जब स्टेज पे मैंने लोगों को देखा बोलते हुए सुनते हुए, तो मैंने देखा एक छोटी सी बच्ची जो जस्ट बीए है, तो वो कह रही थी कि 2.5 लाख रुपए मुझे लास्ट मंथ आया और इस मंथ मुझे 3.5 लाख रुपए आया। उसकी ये बात मेरे दिमाग में आर पार हो गई और मैंने सोचा कि ये एक बीए पास स्टूडेंट कह रही है 2.5 लाख पिछले महीने आया और 3.5 लाख रुपए इस महीने आया, तो मुझे लगा कि मैं कौन सी लाडसावी कर रहा हूँ, समथिंग इज रॉन्ग। मुझे लगा कि मेरे लाइफ में कुछ कुछ गड़बड़ है, कुछ चीज है जो अभी मुझे लगता है और करनी चाहिए। और मैंने उस समय संकल्प किया कि पहले तो अपनी लाडसा भी छोड़ देता हूँ, क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में आज तक कभी होम विजिट नहीं किया कि किसी भी पेशेंट के घर में आज तक नहीं गया। और जब मैंने मोदी केयर ज्वाइन किया और उस दिन एक संकल्प लिया कि सबसे पहले अपनी लाडसा भी छोड़ दूं, तो मैंने अपने फ्रेंड को ज्वाइन कराया, प्रीतमपुरा में है प्रशांत बिहार, तो उसने कहा मुझे कुछ सामान चाहिए। मैंने कहा ठीक है, और मैं आप हैरान हो जाएंगे, उसने 2000 रुपए का सामान का ऑर्डर दिया और मैं जो किसी जिंदगी में कभी किसी पेशेंट को मैंने घर में जाके नहीं देखा, उसको मैंने इको स्पोर्ट से गया 2000 का सामान देके वापस घर आया। मतलब उस 2000 के सामान में मुझे 20 रुपए भी नहीं बचा और मैं 400 रुपए का पेट्रोल फूक के आ गया। ये थी मेरी पहली लाडसावी खत्म हुई कि भाई अब तो घर जाना पड़ेगा और पता नहीं किस किस घाट का पानी पीना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने एक संकल्प ले लिया कि लाडसावी छोड़नी है तो फिर लाडसावी छोड़नी पड़ेगी आपको। लेकिन मैं आपको स्क्रीन शेयर करूंगा और उसमें दिखाऊंगा कि एक बार आप लाडसावी छोड़ दें और फिर आपकी लाडसावी वापस आ जाएगी, बहुत ही ज्यादा मैग्निफिकेशन होके मैग्निफाइड वे में आपके सामने वो आएगी। और मैं स्क्रीन शेयर करना चाहता हूँ सिर्फ यही दिखाने के लिए कि मोदी केयर की जर्नी कैसी कैसी जर्नी होती है। एक बार मुझे अपने एक डाउनलाइन ने बुलाया और मैं चला गया, पता लगा कि उसके जहां मैं बैठा आप हैरान हो जाएंगे, वहां आसपास 4 भैंसे बंधी हुई थी, आसपास गोबर था, और मैं सोच में पड़ गया कि वाकई में लाडसावी मेरी खत्म हो गई। और मैं ये सिखाया मुझे मोदी केयर ने कि बहुत ज्यादा डाउन में जाके भी आपको काम करना है तो आपको करना पड़ेगा। अगर आपने कुछ डिसाइड कर लिया है, आप अगर रेडी हो गए हैं, बार बार हमारे जो अप्लायंस हैं वो बोलते हैं बी रेडी, बी रेडी का मतलब आपको मैं समझाता हूँ,
कि बी रेडी एक्चुअली क्या होता है, और मैं स्क्रीन शेयर करना चाहूंगा। प्रदीप सर स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। बिल्कुल यस सर। सर एक मिनट मैं कर रहा हूँ सर। हेलो। हाँ सर कर रहा हूँ सर। या इट इज कमिंग, स्क्रीन इज कमिंग, या आ गया है। सर स्क्रीन नजर आ रही है सर? नजर आ रही है सर, नजर आ रही है। राइट राइट, फर्स्ट क्लास। माइसेल्फ प्लैटिनम डायरेक्टर डॉक्टर बिट्टू मुंद्रा एंड एस के मुंद्रा। दिस इज माय जर्नी स्टार्टेड विद दिस क्राउन प्लाजा। क्राउन प्लाजा प्रदीप सर ने हमें बोला कि एक बार आप क्राउन प्लाजा। सर वॉइस आ रही है? हेलो, वॉइस आ रही है, फर्स्ट क्लास आ रही है सर, बिल्कुल आ रही है। आप कैरी ऑन, स्क्रीन भी आ रही है। मैंने हमें एक डिसीजन लिया कि आप सब ने क्राउन प्लाजा आना है, और मैं ये समझता हूँ मोदी केयर में जब तक आप बड़े प्लेटफॉर्म को नहीं देखते, बड़े इवेंट्स में नहीं जाते, तब तक आपको ये समझ नहीं आता कि एक्चुअली लाइफ क्या है। अगर आप मोदी केयर भी करना चाहते हैं और आप घर में बैठ के करना चाहते हैं, अपने कंफर्ट जोन में रह के करना चाहते हैं, तो मैं नहीं समझता कि आप उस लाइफ को जी सकते हैं। एक्चुअली मोदी केयर का सबसे बड़ा पर्पस है कि आप फाइव स्टार होटल्स के लाइफ को इंजॉय करें। तो ये आपको एक दिख रहा है व्यू जो हम क्राउन प्लाजा में थे, और ये हमारे तरुण सर, प्रदीप सर, हम लोगों ने होली सेलिब्रेट किया एक साथ, जो आप सामने देख रहे हैं। तो दिस इज फैमिली, जैसा मैम ने बोला कि ये वाकई में हमारी एक फैमिली है। आप क्राउन प्लाजा की इस व्यू को देखिए कि बहुत बहुत क्राउड है यहाँ, और लोग सब बहुत ज्यादा खुश हैं। ये हमारे गिरीश सर जी हैं, प्रदीप सर। तो ये आप लाइफ जी सकते हैं मोदी केयर में, ये होटल जिसके अंदर मैं क्राउन प्लाजा में रुका। लेकिन मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस जर्नी तक, इट्स, मैंने बोला एक वर्ड यूज किया, इट्स लार्ड साहबी की जिंदगी जीने के लिए आपको करना क्या करना पड़ेगा, बी रेडी। और बी रेडी के लिए क्या करना पड़ेगा, अब नेक्स्ट स्लाइड में आपको ये बात शायद दिख जाए, और आपको भी उसके लिए तैयार होना पड़ेगा, एटलीस्ट वन ईयर के लिए आपको तैयार होना पड़ेगा। तो स्टार्टेड विद, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी अपनी लर्निंग पूरी करनी। जब आप अपनी लर्निंग पूरी कर लेते हैं तो आपका सेकेंड फेज आपका आता है, जो आपने सीखा उसको आपको सिखाना शुरू करना। जैसे मैंने प्रदीप सर से सीखा, गिरीश सर से सीखा, और उसके बाद मैंने अपना सेकेंड फेज स्टार्ट किया और मैंने पढ़ाना शुरू किया। ये कंप्लीट एजुकेशन का बिजनेस है, ये सामान खरीदने बेचने का बिजनेस नहीं है। अगर आपने सबसे पहले ये सोच लिया कि ये एजुकेशन का बिजनेस है, और मैं समझता हूँ प्रदीप सर जैसे अपलाइन आपको बहुत ही मुश्किल से लाइफ में मिलेंगे, क्योंकि मैं देखता हूँ कि वो क्राउन डायमंड डायरेक्टर है, और क्राउन डायमंड डायरेक्टर होने के बाद भी मैं देखता हूँ आज भी वो बहुत ही छोटे लेवल पे जाके लोगों की मदद करते हैं, और वो फ्री नहीं हो पाते। मेरा कहने का मतलब है हमें उनको फ्री करना चाहिए, क्योंकि वो और नए लोगों की लाइफ को चेंज कर सके। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना लर्निंग पार्ट पूरा करना है, और उसके बाद आपको स्टार्ट करना है टीचिंग पार्ट। तो मैं कुछ व्यूज दिखा रहा हूँ कि मैं कहाँ कहाँ कैसे कैसे टीचिंग पार्ट में इन्वॉल्व हुआ, तो ये आप देख रहे होंगे। ये गांव में जाके, ये मेरे डीपी के अंदर, ये बख्तावरपुर, और ये मैं वहां पे जाके एक स्लम एरिया में रोड पे मीटिंग दे रहा हूं,
जो आपको नजर आ रहा होगा। क्या आप तैयार हैं? आर यू रेडी? अगर आप इतने चीजों के लिए रेडी है, क्या यहाँ आपको लगता है कि एक डॉक्टर की वो कहाँ चली गई मान सम्मान और इज्जत? लेकिन यहाँ एक व्यू है मेरा कि अगर मैं इनमें से किसी को इस लायक बना दूं जो अपनी जिंदगी को जीना सीख जाए, इस स्लम एरिया रोड पे मीटिंग दे रहा हूं और आप देखिए बोर्ड कहाँ है, लोग कहाँ बैठे हैं। इसी तरह से ये गांव है हरियाणा का, वहां मीटिंग दे रहा हूं, तो आपको ये सोचना और समझना नहीं है कि आप मीटिंग कहाँ दे रहे। अब मैं यहाँ पे एक चीज आपसे शेयर करना चाहूंगा कि आज हम में से जितने नए लोग ज्वाइन हुए हैं मोदी केयर में, क्या वो इस व्यू को सोच सकते हैं? क्योंकि आपके लिए इस कोरोना बंदी ने बहुत ही लग्जीरियस तरीका आपको मीटिंग देने का तैयार किया है, दैट इज जूम मीटिंग। जूम मीटिंग में क्या आप इसको सफर कर रहे हैं? क्या आप इसको फील कर रहे हैं? क्या आपको वहां की बदबू नाक में आ रही है? नहीं आ रही। ये जूम कोरोना मीटिंग से पहले की हमारा सीनेरियो है जो मोदी केयर में हमने किया। लेकिन आज आप कंफर्टेबल जोन में अपने सोफा पे बैठ के इससे भी हाईटेक मीटिंग आप ले रहे हो, बड़े बड़े लीडर्स को सुन रहे हो, ट्रेनर्स को सुन रहे हो, और ये लोग जो आज रोड पे बैठे हैं इनमें से बहुत सारे लोग आज जूम मीटिंग में अपने घर में बैठ के जूम मीटिंग देख रहे होंगे। यहाँ जाने के लिए मुझे 2 घंटा लगा, आने में 2 घंटा लगा, 1 घंटे मैंने मीटिंग दी, मतलब 5 घंटे मुझे लगे। लेकिन आज देखिए आप, सब कुछ जूम मीटिंग से चल रहा है आपके घर में बैठ के, आपके कंफर्ट जोन में बैठ के। तो आर यू रेडी? क्या आप रेडी हैं इस चीज के लिए कोरोना के बाद? अगर आप रेडी हैं तो आप मोदी केयर में उस ऊंचाइयों को छू सकते हैं जहां पे लोग लाखों करोड़ों की बात करते हैं। तो आपको तैयार होना पड़ेगा। आपने ये सोचना है कि अगर मैं, जिसने कभी क्राउड नहीं देखा, कभी लोगों के बीच में नहीं बैठा, कभी किसी पेशेंट को देखने घर नहीं गए, वो किन लोगों के बीच में बैठे हैं आप जरा देखिए। लेकिन यहाँ बैठने और सोचने का तरीका बदल गया मेरा। मैं इसलिए खड़ा हूं कि मेरे सामने जो बैठे हैं उनमें से अगर मैं 2 लोगों की जिंदगी बदल दूं तो मेरी जिंदगी में बहुत कुछ हो जाएगा। और मैं समझता हूँ मोदी केयर करके ऐसे लोगों को मीटिंग देके, अभी आप सबको पता है गॉड गिफ्ट मुझे मिला है, और क्या अल्टीमेट गॉड गिफ्ट मिला है जिसका हमने प्लान नहीं किया, लाइफ में सोचा नहीं, और गॉड ने हमें दिया। तो दिस इज ट्रेनिंग पार्ट जो आपको कंटिन्यू करना है, और उस ट्रेनिंग पार्ट का नतीजा क्या है, आपको अवार्ड्स मिलने शुरू होते हैं, आपको रिकॉग्नाइजेशन मिलना शुरू होता है, और ये हमारे प्रदीप सर और प्रिया मैम जी हैं जो हमें रिवॉर्ड दे रहे हैं उस पर्टिकुलर काम के लिए जो हम अपने ग्राउंड लेवल पे जाके करते हैं। और ये देखिए फिर लाइफ शुरू होती है आपकी, वापस आपकी लाइफ उसी ट्रैक में आने लगती है, उसी लग्जरी में आने लगती है जिस लग्जरी को आपने क्या किया, टेम्पररी फेज के लिए, एटलीस्ट मैं ये बोलूंगा 1 साल के लिए आपने उस लाइफ को त्याग दिया, अपने कंफर्ट जोन को त्याग दिया, जिस कंफर्ट जोन से आप निकलना नहीं चाहते, जिस कंफर्ट जोन में रह के आप समझते हैं कि आप बहुत बड़े लॉर्ड साहब हैं, आप उस कंफर्ट जोन में रह के ये समझते हैं कि मैं दुनिया का सबसे बड़ा राजा महाराजा हो गया, ऐसा नहीं है। अगर आपको मालाएं पहननी है तो उस कंफर्ट जोन से 1 साल निकल जाइए और फिर देखिए जो आपकी रिकॉग्नाइजेशन होती है, दैट इज अल्टीमेट रिकॉग्नाइजेशन। 1 साल की तपस्या है, सिर्फ 1 साल की, और अगर मेरे जैसा बंदा डॉक्टर होने के बाद ऐसा कर सकता है तो मैं समझता हूं आप सब कर सकते हैं। क्योंकि डॉक्टर बनना अपने आप में बहुत मुश्किल काम है, पूरी जिंदगी लगा देता है आदमी तब डॉक्टर बनता है, उसके बाद वो प्रैक्टिस करता है, अपनी प्रैक्टिस को सेट करता है। तो मैं समझता हूं कि एक जॉब करने वाला आदमी, एक कुछ नहीं करने वाला आदमी इसको तो बहुत ही शानदार तरीके से कर सकता है। क्योंकि मैं तो 2 या 3 घंटे कर सकता था, बट किया मैंने, 1 साल जी जान लगा दिया। और ये फोटोग्राफ्स जो आप देख रहे हैं, आज से पहले प्रदीप सर ने भी इन फोटोग्राफ्स को नहीं देखा था, क्योंकि मैं कभी भी इन फोटोग्राफ्स को आज तक कभी शेयर नहीं किया ग्रुप में। मैंने कहा अभी नहीं करूंगा, जब मैं कुछ बन जाऊंगा, जब मैं कुछ रेपुटेड पोस्ट में आ जाऊंगा, तब मैं पहली बार प्रदीप सर को दिखाऊंगा, उससे पहले नहीं दिखाऊंगा, इसलिए मैं ग्रुप में पोस्ट नहीं करता। तो ये हमारी जर्नी स्टार्ट हुई। फिर हम बड़े बड़े होटल्स में जाना हमने शुरू किया। ये देखिए क्राउन प्लाजा, ये क्राउन प्लाजा का आप व्यू देखिए। और उसके बाद फिर हमने और जोर शोर से मीटिंग शुरू करी और हम और ऊंचाइयों पे पहुंचना शुरू कर दिया। ये हमारी सबसे क्यूट टीम, आपकी बुराड़ी की टीम, और ये फिर अवार्ड्स, और लाइफ में अवार्ड्स की ढेर लगनी शुरू हो गई। और आप मोदी केयर का पावर देखना चाहते हैं तो आप इस फोटोग्राफ को देखिए। इस फोटोग्राफ में आपको मोदी केयर का पावर नजर आएगा, कितने लोग आपको यहाँ नजर आ रहे हैं, 50,000+ लोग यहाँ पे ऑडिटोरियम में बैठे हैं, पूरे हिंदुस्तान से लोग इस ऑडिटोरियम में आए थे और हम इस पर्टिकुलर सेलिब्रेशन के पार्ट थे। तो
तो आपको ये समझना है कि क्या ये इतने सारे लोग जो यहाँ 50,000 प्लस लोग बैठे हैं, क्या ये पागल है? क्या मैं डॉक्टर होके पागल हूं? प्रदीप सर ने 2.5 लाख की नौकरी छोड़ के मोदी केयर किया, आज आप देखिए क्या ऊंचाइयां हैं। तो आप इसके पार्ट बनना चाहते हैं तो रेडी, सिर्फ बोलने से रेडी नहीं होता, आपको मेंटली रेडी होना पड़ेगा, हर वो काम करना पड़ेगा जिसका आपका दिल और दिमाग आपको हो सकता है एक बार मना कर दे, लेकिन आपको करना पड़ेगा। और उसके बाद पूरी लाइफ सेट है ये तरुण बाजार जो हमारे GBD है, और आप देख सकते हैं कि कैसी अच्छी हमारी ट्यूनिंग है, और ये हमारी टीम, ये बहादुरगढ़ की टीम, और ये हमारा कार फंड सेलिब्रेशन, जो फर्स्ट टाइम कार का फंड हमारे को मिला वो सेलिब्रेशन हमने किया, और उसके बाद मीटिंग्स और हायर लेवल पे मीटिंग शुरू हो गई, और ये GBD तरुण बजाज प्रदीप सर के साथ लंच, ये मुकाम पाने के लिए आपको एक साल की तपस्या करनी पड़ेगी, तब आप अपनी लाइफ में उस मुकाम पे वापस पहुंच जाएंगे जिस मुकाम में आप पहले थे, लेकिन उससे बहुत ज्यादा मैग्निफाइड वे में, बहुत ज्यादा जबरदस्त तरीके से, और लाइफ इंजॉय कर सकेंगे। ये आपके साथ, ये हमारा सेलिब्रेशन, और ये हमारा फर्स्ट ट्रिप, और हम तैयार हो गए किसके लिए? थाईलैंड पटाया के लिए, और हमारे साथ हमारी टीम, बहुत बड़ी टीम, और ये आपको सोचना है कि क्या आप रेडी हैं, क्या आप तैयार हैं ऐसे ड्रीम्स के लिए जो आपने कभी देखा। आपने ड्रीम देखा अच्छी गाड़ी का, आपने ड्रीम देखा फॉरेन ट्रिप्स का, आपने बहुत अच्छे घर का ड्रीम देखा, आप पूरा करना चाहते हैं, लेकिन एक बात मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि जो ड्रीम आप देखेंगे पूरा वही होगा। मैंने कभी मोदी केयर में ये नहीं सोचा कि मुझे ये चाहिए वो चाहिए, हमने सिर्फ क्या सोचा कि मेरी वाइफ को फॉरेन ट्रिप चाहिए, तो मैंने भी अपना ड्रीम, टेम्परेरी ड्रीम वही बना लिया कि मोदी केयर से मुझे फॉरेन ट्रिप चाहिए, और ये आपके सामने है फॉरेन ट्रिप। और इस तरह बहुत बड़े बड़े होटल्स में हमारे सेलिब्रेशंस होते हैं, और आप देखिए ये जिंदगी जीना चाहते हैं, सब लोग ये जिंदगी जीना चाहते हैं, वही 5-स्टार होटल, वही खाने का तरीका जो एक आम आदमी खास बनने के लिए, एक आम आदमी खास बनने के लिए सोचता है, और यहाँ सब कुछ फ्री में अवेलेबल है आपके लिए। और देखिए, और ये है समीर मोदी साहब जिनसे मेरी मुलाकात हुई, फर्स्ट टाइम समीर मोदी साहब से मेरी मुलाकात हुई, तो प्रदीप सर थे, मैं था, और इनसे ऐसी बात चल रही थी, तो पता नहीं इनका दिमाग मुझे लगता है बहुत ज्यादा अच्छे लेवल पे चलता है, इन्होंने कैसे भापा नहीं भापा मुझे नहीं पता, इन्होंने मुझे ही पकड़ लिया, और उन्हें बोला डॉक्टर साहब ये बताइए कि अगर कोई पर्सन आपको मिल जाए तो आप उसको मोदी केयर में कैसे जोड़ेंगे। तब तक मोदी केयर की समझ मुझे बहुत ज्यादा नहीं थी, मैं डायरेक्टर ही बना था, इन्होंने मुझे समझाया कि कैसे शेयरिंग का मीनिंग, इन्होंने मुझे समझाया, समीर मोदी जी ने उस मीटिंग में शेयरिंग का मीनिंग समझाया, प्रदीप सर वहीं थे, तो मैंने, उन्होंने मुझे बताया कि अगर मान लिया कोई, मैं पार्क में जा रहा हूँ, किसी के घुटने में प्रॉब्लम है, और मैं उसको ये कहता हूँ कि मेरे किसी ने घुटने की दवाई ली कंपनी से, और उसको उसके घुटने बहुत सही हो गए, और अब वो बिल्कुल ठीक है, तो बताइए डॉक्टर साहब वो क्या क्या बोलेगा? तो मैंने कहा वो यही बोलेगा, वो दवाई मुझे भी ला दो। मैंने कहा बस, उन्होंने कहा बस सर यही आपको मोदी केयर में करना है, यू जस्ट शेयर, आप सिर्फ शेयर कीजिए अपने एक्सपीरियंस को, चाहे वो एक्सपीरियंस साबुन का हो, चाहे वो एक्सपीरियंस पेस्ट का हो, चाहे वो एक्सपीरियंस आपका किसी भी चीज का हो, आप सिर्फ अपने एक्सपीरियंस को शेयर कीजिए, मोदी केयर में सारी चीजें, सारी पॉसिबिलिटी जनरेट होनी शुरू हो जाएगी। और समीर मोदी से मैंने पहली बार ये बात पढ़ा, और मैंने बहुत कुछ अपने आप में चेंजेस लाने की उसके बाद कोशिश करी, शेयरिंग का मीनिंग क्लियर हुआ। इसके बाद आप देख ही रहे हैं अवार्ड एंड अवार्ड, और ये एक आपको मैं और अनदर एग्जांपल देता हूं, ऐसा नहीं है कि जब आप इन अवार्ड्स के बीच में पहुंच गए तो आपको कभी आपको वापस रोड पे मीटिंग देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मीटिंग मिस्टर अमित जैन ने ऑर्गेनाइज करी, और ये देखिए ये भी मीटिंग कहाँ है, बिल्कुल एक रोड पे। तो आप ये मत समझिए कि एक बार अवार्ड आपको मिलना शुरू हो गया तो आपको वापस बैक जाने की जरूरत नहीं है, आपका डाउनलाइन आपको उसी झुग्गे में वापस लेके जाएगा, और आप यू हैव टू रेडी फॉर दैट। तो ये चीज है, और ऐसा करने के बाद फिर अवार्ड एंड अवार्ड, और ये हमने क्लियर किया सीनियर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का ट्रिप का कंप्लीट कर लिया, ये लेवल हमने अचीव कर लिया जिसके बेस पे हमें कार फंड मिलना शुरू हो गया। और इसके बाद हमने मस्ती करनी शुरू करी लाइफ में, और ये मस्तियां शुरू हुई, और ये देखिए मोदी केयर में आपको किस तरह की रिकॉग्नाइजेशन मिलती है, ये देखिए राजा महाराजा से भी ज्यादा रिकॉग्नाइजेशन आपको मोदी केयर देती है, और ये आपको एंजॉय करना है मोदी केयर में, और इसीलिए मोदी केयर में आपने आना है। देखिए मोदी केयर के
ये एक ऐसा इवेंट है जहां पे आप देख रहे हैं कि फ्रंट सीट पे हम लोग आपको नजर आ रहे हैं, आपको अभी बैक सीट में आप हैं और आपको फ्रंट सीट में आने के लिए आपको कुछ करना पड़ेगा, आपको मेहनत करना पड़ेगा, आपको जान लगानी पड़ेगी, आपको हिम्मत नहीं हारना है, किसी भी सिचुएशन में आपको डट के रहना है और यही मोदी केयर सिखाती है। और इस मोदी केयर के जर्नी में सबसे अच्छी बात मिली कि मैं लोगों को और ज्यादा हेल्थ देना शुरू कर दिया, हेल्थ बेनिफिट्स मैंने देना शुरू किया और आप इस हेल्थ बेनिफिट का रिजल्ट देखिए, ये पर्सन 135 kg और अब इसका वजन है 72 kg, ये मोदी केयर के रिजल्ट है, मोदी केयर के प्रोडक्ट का रिजल्ट है। और जब ऐसे रिजल्ट निकलने शुरू होते हैं तो आपके कस्टमर बढ़ते हैं, आपसे लोग लिंक ज्यादा होना शुरू होते हैं। ये मोदी केयर ज्वाइन करने से सिर्फ फॉरेन ट्रिप ही नहीं मिला मुझे, मुझे पेशेंट्स में रिजल्ट आने शुरू हो गए। जिस डॉक्टरी की वजह से मैं नेटवर्क कंपनी को समझना नहीं चाहता था, वही डॉक्टरी में 4 चांद लगने शुरू हो गए कंपनी के फूड सप्लीमेंट से। दिस इज द रिजल्ट, इसलिए मैंने एक स्लाइड यहाँ पे डाला कि ऐसा भी रिजल्ट होता है 135 kg से 72 kg, वजन कितना कम हुआ आप समझ सकते हैं। और इसके बाद हमें जो ट्रिप मिला थाईलैंड का ट्रिप, उसके लिए हम कुछ महीनों के बाद तैयार हो गए और ये हमारी टीम और ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट, हम सब इकट्ठे हुए। और इंटरनेशनल एयरपोर्ट अगर आपने किसी ने देखा होगा तो ये फोटोग्राफ्स आप रिकॉग्नाइज कर सकते हैं इस फेस की, यस दिस इज इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इसके बाद हम पहुंचे, इसके बाद हम पहुंच गए पटाया, ये जबरदस्त एक होटल जिसमें हमें 5-star+ होटल जिसमें हमें रोका गया। और जंग होटल का नाम, बहुत ही जबरदस्त होटल, और आप इमेजिन नहीं कर सकते कि इस होटल में क्या लग्जरी थी, क्या जबरदस्त इंजॉयमेंट। हमने फॉरेन ट्रिप लिया लेकिन हमें समझ आ गया कि वाकई में फॉरेन ट्रिप क्या होता है। और अब कमाल की बात मैं आपको एक बात यहाँ बताता हूँ कि फॉरेन ट्रिप में हम लोग वहां पे 5 दिन और 4 रातें हमने वहां बिताई, और कमाल की बात हमने किसी होटल को रिपीट नहीं किया खाना खाने के लिए, हमने अलग अलग होटल में हर बार अलग अलग होटल में खाना खाया। आप देख सकते हैं क्या जबरदस्त होटल है। और उसके बाद हम लोग समुद्र के किनारे पहुंचे और हमने क्या इंजॉय किया, आप देखें इसको। और मैं समझता हूं जब मैं पटाया से वापस आया तो यहाँ जो हमारे बाद जो ग्रुप जाने वाले थे उन्होंने कहा, मुंद्रा जी आपने तो हमारे लिए कुछ छोड़ा ही नहीं, सारा तो फेसबुक में आपने हमें पटाया यहीं से दिखा दिया, अब हम जाके क्या करेंगे। दिस इज पटाया, ये समुद्र है जिसकी आंखों से आप कोई था नहीं पता लगा सकते। दिस इज मोदी केयर। और ये देखिए छोटे बच्चे हमारे साथ, ये प्रदीप सर की गुड़िया है, स्विमिंग पूल है। और ये देखिए दिस इज फॉरेन ट्रिप जिसको अचीव करने के लिए हम वहां भी गए जहां हमें नहीं जाना था, हमने उसको भी ट्रेन किया जिसको हमने सोचा नहीं था कभी हम जा सकते हैं, ट्रेन कर सकते हैं, उनके बीच में बैठ सकते हैं। बट उसका रिजल्ट आपके सामने है। इसको इंजॉय कौन कर रहे हैं? हम हस्बैंड वाइफ इंजॉय कर रहे हैं। इसको इंजॉय कौन कर रहे हैं? वो लोग इंजॉय कर रहे हैं जो प्रदीप सर के रास्ते दिखाए रास्ते पे चलने को रेडी हो गए। तो क्या आप रेडी हैं? तो ये देखिए एंजॉयमेंट क्या लग रहा है आपको? ऐसी लग्जीरियस लाइफ आप नहीं चाहते? ये देखिए मजा आया देख के, कुछ याद आया आपको? टाइटैनिक फिल्म याद आ गई होगी आपको इसको देख के। लाइफ को एंजॉय करना है तो go for foreign trip थ्रू मोदी केयर, मोदी केयर में जाइए। ये देखिए जी रेखा जी, मजा आ गया जबरदस्त। यहाँ पे सिर्फ हम इकलौते पेयर थे, दो पेयर जो यहाँ पे फोटो पटाया में खिंचवाया, और इसके लिए हम 1 किलोमीटर पैदल चल के गए होटल से, और वहां जाके हमने फोटो, हमने डिसाइड कर लिया था ये समुद्र के बीचों बीच जो पूल है इस पे हम जाके फोटो खिंचाएंगे। और हमने बड़ा मस्ती किया, इंजॉय किया। और ये देखिए जी जबरदस्त, हवा से लेके पानी तक हमने सब इंजॉय किया। दिस इज मोदी केयर। और ये देखिए जी, ये हमने मस्ती करी वहां प्रदीप सर के साथ। और ये आपका पटाया, ये है पटाया जहां आपको इसी तरह के जगह आपको जाना है और आपको एंजॉय करना है। और ये देखिए समुद्र के नीचे मछलियों के बीच में, ये है समुद्र के अंदर। तो ये चीज आपको सोचना है। देखिए मैं आपको ज्यादा से ज्यादा स्लाइड फॉरेन ट्रिप का क्यों दिखा रहा हूं, क्योंकि मैंने ज्वाइन फॉरेन ट्रिप के लिए ही मोदी केयर किया है, इसीलिए मैं अपने उस फेस को दिखाना चाहता हूं कि मैंने जो चाहा मोदी केयर से, जो मैंने सोचा मोदी केयर से, वो मुझे मोदी केयर से मिला। प्रदीप सर आवाज आ रही है? आ रही है सर, आ रही है। राइट सर, प्लस
सर कितना टाइम है? हेलो हेलो, ऑल योर सर, ऑल योर, आज स्टेज आपके पास है. थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू वेरी मच. राइट राइट, ये दिस इज द ये है एंजॉय. यहाँ आपको कुछ नहीं पता लगता, फीमेल है, मेल है, क्या है, नहीं है, सबको एक ही चीज समझ आता कि हम मोदी केयर है. हमने मोदी केयर ज्वाइन किया, दिस इज ऑल ड्यू टू मोदी केयर. ये है मोदी केयर. और अब आप देखिए, ये हमारे प्रदीप सर की मिसेस हैं, प्रिया वर्मा जी. आपको लग रहा है कहीं से देख के हमारी फैमिली नहीं है ये? हमने शादी से भी ज्यादा एंजॉय किया, बहुत मस्ती किया. और ये आपके ये वहां पे जेम्स ज्वेलरी है, वहां पे हम गए और दिस इज जेम्स ज्वेलरी की फोटोग्राफ्स. और अगर आप यहाँ जाएंगे और देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि कैसे कैसे हीरे जवाहरात को कैसे तराशा जाता है, कैसे बनाया जाता है. बेस्ट पार्ट ऑफ माई लाइफ. मैंने नहीं सोचा फॉरेन ट्रिप जाके मुझे इतना नॉलेज मिला जिसका मैं आपको बता नहीं सकता. कि इसके अंदर जब हम गए तो हमें समझ आया कि यार हम इसके लिए तो फॉरेन ट्रिप आए नहीं थे जो हमें मिल रहा है. और अल्टीमेट बहुत ही जबरदस्त, मजेदार. और इसके बाद देखिए, एंजॉयमेंट, मस्ती. आप मस्त हो जाने चाहिए. अगर आप मस्त नहीं होते फॉरेन ट्रिप में जाके तो भूल जाइए आप डॉक्टर हैं, भूल जाइए आप इंजीनियर हैं, भूल जाइए आप कारपेंटर हैं. आप सिर्फ याद रखिए कि आप मोदी केयर के पर्सन हैं. आपको सिर्फ याद रखना है मोदी केयर. और ये उसके बाद हम लोग बैंकॉक से दिल्ली वापस रिटर्न हुए. और ये हमारी जर्नी रही जबरदस्त, बैंकॉक टू दिल्ली. वापस हम आए और वापस उसके बाद अगेन एक लग्जीरियस होटल में हमें बुलाया गया, दैट इज हयात रेजेंसी. और यहाँ पे देखिए कितनी जबरदस्त इज्जत और मान सम्मान मिलता है, वो आपको फोटोग्राफ से नजर आ रहा होगा. और ये हमने एंजॉय किया वहां का स्विमिंग पूल. मतलब आपको इतना तो समझ आ गया कि अगर मोदी केयर है तो आपकी लाइफ बिल्कुल बदल जाएगी. 5-star की लाइफ अगर जीनी है तो मोदी केयर ज्वाइन करिए, मोदी केयर का सम्मान इस्तेमाल करिए. लोग कहते हैं सामान इस्तेमाल करने से ऐसा होता है क्या? मैं आपको प्रूफ दिखा रहा हूँ. इस स्लाइड को बनाने में रात को मुझे 2 घंटे लगे, लेकिन मैं चाहता था, सर ने मुझे बोला सर आपने जर्नी बताना है, तो मैंने कहा क्यों नहीं मैं पूरा ही जर्नी बता दूं. तो ये पहले आपको काम करना पड़ेगा, पहले आपको रेडी होना पड़ेगा. और उसके बाद आपकी लाइफ में सिर्फ एक ही चीज रह जाएगा कि लोगों को बस सिखाना है, और जिस रास्ते से आप जहां पहुंचे वो रास्ता लोगों को दिखाना है. और इसके बाद ये देखिए, ये होटल का रूम जो मुझे मिला, और आप समझ सकते हैं दिस इज क्या लग्जरी है यहाँ पे. और इतने सारे लोग मीटिंग्स में, वापस हयात में. और इसके बाद मैं अगेन प्रिपेयर हो गया, फिर 1 साल के काम के बाद मैं प्रिपेयर हो गया नेक्स्ट ट्रिप के लिए, कुआलालंपुर मलेशिया. ये आप देखिए, कुआलालंपुर मलेशिया के लिए टिकट वापस मेरे हाथों में, और हम रेडी हैं कुआलालंपुर मलेशिया के लिए. कोरोना के बाद जैसे ही अनाउंसमेंट आएगी, अगेन नेक्स्ट फॉरेन ट्रिप एक अभी खत्म ही नहीं हुई थी, और नेक्स्ट फोटोग्राफ्स लगने की जगह बनने वाली है. और ये हमारा कुआलालंपुर का टिकट हमारे हाथों में. और थैंक यू वेरी मच. और ये मैं स्लाइड्स को एंड करता हूँ. थैंक यू वेरी मच. ये हमारी जर्नी थी, टोटल जर्नी. हेलो हेलो, हाँ सर, स्क्रीन एंड हो गई सर. हेलो सर, आवाज आ रही है? हेलो हेलो, हेलो, आवाज आ रही है सर? आवाज आ रही है मुझे. ओके ओके सर, ओके फाइन. तो ये आपको मैंने आपको बताया अभी कि ये आपको, क्या आप ये वाकई में चाहते हैं? सर एक बार वीडियो का स्क्रीन शेयर नहीं हो रहा सर. हेलो, वीडियो आई डोंट हैव एनी ब्लॉक, तो मैंने कुछ नहीं किया. लेट मी चेक. सर आप एक बार अपना वीडियो को ऑफ करिए.
मेरा वीडियो ऑफ है. आपकी फोटोग्राफ आ रही है सर. वो दैट इज फोटोग्राफ. मेरा वीडियो ऑफ. उसको एक बार ऑफ हो सकता है. वो ऑफ ही है सर. मेरा वीडियो यदि आप मैं ऑन करूंगा तो मैं आपको दिखाई दूंगा. मैं अभी ये देखो, दिस इज माय लाइव वीडियो. हो गया सर, हो गया. फाइन, थैंक यू सर. तो अब आप मुझे बताएं कि क्या ये सब क्या हम अपनी जिंदगी में चाहते हैं? क्या हम प्रदीप सर के रास्ते, दिखाए रास्ते पे चलना चाहेंगे? और अगर वाकई में चलना चाहेंगे तो मैं समझता हूँ आपकी जिंदगी में ये सारी चीजें मिलनी शुरू हो जाएगी. और हर साल एक फॉरेन ट्रिप तो आपने करना ही करना है. और ये मेरा भी संकल्प है कि जो भी पर्सन फॉरेन ट्रिप जाना चाहता है हर साल जा सकता है. और सर बहुत सारे लोगों का मैसेज आना शुरू हो गया मेरे पास कि वो सब फॉरेन ट्रिप जाना चाहते हैं. तो दिस इज फैंटास्टिक. लोग मैसेज कर रहे हैं सर इसी जूम लिंक में कि यस सर वो सब जाना चाहते हैं. सर प्रदीप सर, सर ऑडियो ऑन करें सर प्लीज. दैट्स ग्रेट. तो सर जो जाना चाहता है बस वो डेमो किट बना ले सर. और जैसे हम और आप सभी लोग फील्ड में उतरते हैं तो सभी लोग तैयार रहे और अभी फिलहाल जूम मीटिंग से रेडी करें और लोगों से बात करें कि आप फ्री में फॉरेन ट्रिप जाना चाहते हैं तो आइए. बस इतना ही करना. तो सर ने आप सबको रास्ता दिखा रखा है जैसे हमें दिखाया और डेली दिखा रहे हैं. और मैं समझता हूँ इतना जबरदस्त मीटिंग तो शायद हम लोगों ने अपने टाइम में नहीं लिया जितना जबरदस्त मीटिंग आपको जूम के थ्रू मिल रहा है. और हर दो से तीन मीटिंग्स आपको डेली मिल रही है. हम हफ्ते में एक मीटिंग मुश्किल से हमें मिलती थी और आपको इतनी जबरदस्त ट्रेनिंग मिल रही है. तो मैं समझता हूँ ये ऑल पॉसिबल. दिस इज ऑल पॉसिबल. आपके लिए सब कुछ पॉसिबल है. और मैं यहाँ एंड करना चाहूंगा आज. ओवर टू प्रदीप सर. थैंक यू. वाह, थैंक यू सो मच डॉक्टर मुंद्रा जी एंड बोथ डॉक्टर बिट्टू मुंद्रा जी एंड डॉक्टर एस के मुंद्रा जी. आपने पूरी यादें ताजा कर दी. बिगनिंग टू और एक पटाया ट्रिप को मैंने यहीं पे फील कर लिया, विजुलाइज कर लिया कि जो हमने इंजॉय किया था हमारी सारी टीम ने. एंड हम सभी को भी आज यादें आ गई होंगी. मैं जो भी हमारे साथ गए थे, रेखा जी, मिंसा जी, हमारे आपके बहादुरगढ़ से दीपांशु आज हमारे जूम मीटिंग में नहीं है. तो मैसेज इज वेरी क्लियर इस स्लाइड से. जो मैसेज था यदि लाइफ को एंजॉय करना है हमेशा बात कीजिए कि चेंज योर लाइफस्टाइल. लोग आपके लाइफस्टाइल में चेंज चाहते हैं और ये फोटोग्राफ्स देखने के बाद लोगों में इंस्पिरेशन आ रही है. तो आप समझ रहे हैं कि जो मैसेज डॉक्टर मुंद्रा जी ने आपको दिया है कि ही इज अ डॉक्टर, आफ्टर दैट ही सेलेक्ट नेटवर्क मार्केटिंग एंड व्हाई इज वेरी क्लियर. उन्होंने कहा कि आपको जमीन पे आना पड़ेगा 2 साल और उन्होंने वो आना शुरू कर दिया और धीरे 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 टीम बननी शुरू होगी. चैलेंजेस आते हैं बट वो धीरे धीरे कुछ ना कुछ लोग निकल के आएंगे और वो पैशनेट हमारे जैसे लोग आपको मिलेंगे, धीरे धीरे मिलेंगे. फिल्ट्रेशन प्रोसेस जारी रहता है बट वाई इज वेरी क्लियर. जैसे उनका वाई क्लियर था कि फॉरेन ट्रिप के लिए स्टार्ट करना है. मेरा वाई क्लियर है कि लेगेसी और पैसिव इनकम के लिए स्टार्ट करना है. आपका वाई क्या है? जस्ट फाइंड आउट योर वाई. जितना आप अपने वाई को स्ट्रांग करेंगे, इमोशनल करेंगे, दिल से जुड़ा रखेंगे उतना आप आगे बढ़ेंगे. आई नो जैसे डॉक्टर जी ने बताया कि उनके लिए एक डॉक्टर के लिए डिफिकल्ट होता है जब वो नेटवर्क मार्केटिंग में आते हैं क्योंकि ये बिजनेस लोगों का बिजनेस है, डिफरेंट माइंडसेट के लोगों का बिजनेस है. बट ये बिजनेस हमको एक ऐसी मेंटेलिटी पे लेके जाता है कि हम अपनी पूरी लाइफ को उसमें चेंज करना पड़ता है. मैं हमेशा कहता हूँ कि 2 साल के लिए आप भूल जाइए आपको क्या, अब 2-3 जितना आपको लगता है उसके बाद वो आपको लाइफस्टाइल मिलेगी. अभी तो वो लाइफस्टाइल आपने देखी नहीं है जो मैंने देखा है सुरेखा जी और आप लोगों ने भी नोट किया होगा जो सुरेखा जी की लाइफस्टाइल है. यदि आप चाहते हैं वैसी लाइफस्टाइल या ऐसे फॉरेन ट्रिप, और अभी तो शुरुआत है, कुछ लोग हमारे साथ दुबई है, वो भी देखा होगा उन्होंने जो दुबई घूम कर आए थे. तो यदि फॉरेन ट्रिप फ्री में चाहते हैं या गाड़ी जैसे डॉक्टर बिट्टू मुंद्रा जी ने चाहा कि ऑडी मिले, तो आप भी यदि चाहते हैं ऐसी गाड़ी फ्री में, लोग यहाँ पे जगुआर मर्सिडीज सब मिलते हैं, तो एक ही काम करना है बस, चेंज योर शॉप. 5 साल का प्रण जो कल आपने ट्रेनिंग में देखा, आपको आम का पेड़ लगाना है, आपने जो सुना कि बैम्बू ट्री की तरह काम करना है, चैलेंजेस आएंगे पीछे नहीं मुड़ना है. और अपनी अप्लाइंग जितने भी आज हमारे साथ हमारी टीम वाले डॉक्टर मुंद्रा जी की टीम वाले, रेखा जी, ममता जी, गिरीश जी, सबकी टीम बहुत अच्छा कर रहे हैं, राजेश जी, दीपांशु, मितलेश यदि मेरे को सुन पा रहे हैं, रंजीत, आप लोगों ने अभी उड़ान भरनी शुरू की है. मितलेश मेरे साथ हैं आज, वो भी पटाया घूम कर आए 8 महीने में. तो ऐसे ही आप बढ़िए. सो थैंक यू सो मच
डॉक्टर मुंद्रा जी एंड बिट्टू मुंद्रा जी, आपने टाइम निकाला, सभी लोगों को एक अच्छा मैसेज दिया, और मैं चाहता हूँ कि ये लाइफस्टाइल, ये जो प्रेजेंटेशन 80 स्लाइड की आपकी और 800 वाली हो, और अच्छे फोटोग्राफ्स आए, और हर फॉरेन ट्रिप में आप ऐसे ही इंजॉय करें, और अच्छी अच्छी गाड़ियाँ, अगली बार फॉरेन ट्रिप का आपका फंड जुड़ रहा है, हमें वेट है आपकी ऑडी गाड़ी की, और ऑडी गाड़ी नो डाउट हमारी टीम में एक नो डाउट एक तहलका मचाएगी। सर डेफिनेटली डेफिनेटली सर, नेक्स्ट नेक्स्ट ड्रीम जो है वो ऑडी की ही है, और मैं जरूर ऑडी आपको ला के दिखाऊंगा, दैट इज नेक्स्ट ड्रीम, तो ऑडी आएगी जरूर सर। That's good. So for that, yeah, ma'am, yeah, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? सर मैं फॉरेन ट्रिप पे इसलिए एम्फसाइज करती हूँ, जब भी हम फॉरेन ट्रिप करते हैं तो हमारा काम बढ़ता है, और काम बढ़ने के साथ फॉरेन ट्रिप का मतलब है, होता है मोर पीजीबी भी, मोर काम, मोर लेवल, अपने आप लेवल बढ़ जाते हैं जब हमारा पीजीबी भी बढ़ेगा। फॉरेन ट्रिप अचीव करने के लिए हमें, मैं ये बोल सकती हूँ, फॉरेन ट्रिप अचीव करने के चक्कर में हम और पीजीबी भी बढ़ाते हैं, नई लाइंस खोलते हैं, नया लेवल अचीव करते हैं। इसीलिए अगर एक ड्रीम पे भी हम कॉन्सेंट्रेट कर ले, मोदी केस से एक ड्रीम पे भी कॉन्सेंट्रेट कर ले, तो वो होता रहेगा। कार तो हमें मिल जाएगी, पर फॉरेन ट्रिप के लिए हर बार पीजीबी भी हमें नया चाहिए, और नया पीजीबी भी का मतलब है और ज्यादा काम और ज्यादा लेवल। थैंक यू सर, दैट्स ग्रेट, बिल्कुल सही कहा। और मैं बड़ी सिंपल भाषा में कहता हूँ, ये बिजनेस है माचिस का, माचिस की तिल्ली निकालनी और आपने आग लगानी, और अभी आपने जो स्लाइड है माचिस की तिल्लियों ने 60 लोगों में आग लगाई होगी, तो काम हो गया आज का, एक घंटा बीत गया पता ही नहीं चला। और यदि आप में आग है और ये माचिस की तिल्ली आप में भी लगी, तो और लगाइए, बढ़ाते जाइए, यही बिजनेस है, और सिंपल है, क्यूरियोसिटी और जगाइए, और आग लगाने का ही बिजनेस है। जब तक आग नहीं लगेगी काम होगा नहीं, जब तक दिखता नहीं है बिकता नहीं। तो दिस इज वेरी वेरी सिंपल, फेक इट टिल द टाइम यू मेक इट, जब तक नहीं आ रही बोलते रहिए, और वो चीज आ जाएगी जब आप बोलना शुरू करेंगे। तो विद दैट टुडेज वी आर कंप्लीटिंग आवर सेशन। यदि हमारे कोई लोग हमसे कोई भी बात करना चाहते हैं, सो वी आर ओपन, सभी लोग एक्साइटेड हैं, दे आर हैप्पी, सभी लोग बिल्कुल सही कहा, सब लोग घूमना चाहते हैं, तो वेरी गुड। जितने भी लोग आज हमारे साथ नए जुड़े हैं, तो माधुरी जी और अनिल कुमार जी ने या अनिल जी और माधुरी, मैं चाहता हूं कि अगर कोई यस यस कोई नए लोग कुछ पूछना चाहते हैं तो सर एक बार उनको अलाउ कर दीजिए। या मैंने अनिल जी, आपने हैंड रेज किया था, मैंने आपको अनम्यूट कर दिया। मिस्टर अनिल, मिस्टर अनिल, हाँ, गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर, अच्छा लगा सर, बहुत ही अच्छा मीटिंग था ये, बहुत ही अच्छा लगा, और कुछ अच्छा करने का मतलब ये उम्मीद आ रही है। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। आप प्रदीप सर के साथ अगर जुड़े हुए हैं तो मैं समझता हूँ आपको देख के आने वाले टाइम में, एक साल के बाद आपको देख के लोग अच्छा फील करेंगे। दिस ऑल गो ऑल गो टू प्रदीप सर। या जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, माधुरी जी मैंने आपको अनम्यूट किया है। माधुरी जी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आपने अभी नोएडा से डॉक्टर मिंद्रा जी के साथ ज्वाइन किया। माधुरी जी, आपको मैंने अनम्यूट किया था, आप कहाँ चले गए, आपने हैंड रेज किया था। माधुरी जी आप अनम्यूट किया था, आप भी अपने आप को अनम्यूट कीजिए, मैंने कर दिया है। या गुड आफ्टरनून, मैंने अभी ज्वाइन किया है, 2-3 दिन हो गया मुझे, वही जी क्या बोलते है, दीदी और से बात होती रहती है मेरी इसके बारे में, प्रोडक्ट और के बारे में बात भी करते रहते हैं उनसे, और कुछ नॉलेज भी मिल रहा है। बेस्ट ऑफ लक माधुरी, आप लगे रहो, और आपने प्रदीप सर का, मैं कल आपने जैसे फोन करके मुझे बताया कि प्रदीप सर की स्टोरी आपको बहुत ही टचिंग स्टोरी लगी, तो मैं समझता हूँ कि वो टचिंग स्टोरी अगर आपको लगी माधुरी जी, तो अब आपको उसी चीज को फील करना है और आगे बढ़ना है, और प्रदीप सर हमेशा हमारे लिए तैयार हैं, आपके लिए, मेरे लिए, तो आप कभी भी, यू आर फ्री टू मैसेज, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं उनको, जो भी पूछना चाहें आप पूछ सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं, प्रदीप सर से पूछ सकते हैं, कोई इशू नहीं है, यहाँ पे बहुत ही हेल्पिंग लोग हैं, और आप बहुत जबरदस्त ग्रो कर सकते हैं। थैंक यू,
जी थैंक यू. Yeah, anyone sir, next Pankaj, last we will take Mr. Pankaj. Now the time is over. Mr. Pankaj. Good morning, good morning all of you sir, and very very good morning to SK Mundra also. उन्होंने बहुत अच्छा मोटिवेट किया है. आग सी लगी है थोड़ी सी, पीछे आग लगी होनी चाहिए थोड़ी थोड़ी, अभी भी थोड़ी लगी है पंकज जी, थोड़ी लगी है, पूरी लगनी चाहिए आपको. पूरी लगी है सर, पूरी लगी है. क्योंकि जो चीजें हम सिर्फ सुनते हैं, जब हम उसको विजुअलाइज करते हैं तो हमें पता लगता है कि शायद ये लाइफ हमारी भी हो सकती थी, लेकिन हमने कोशिश नहीं की. तो जो वक्त हमने खराब किया, हम चाहते हैं कि हम उसको यूटिलाइज करें और हम भी ऐसी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं. क्योंकि हमारे पास भी आप लोगों ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है, टाइम टाइम पे आप हमें गाइड भी करते रहते हैं. एंड मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि इस बार जो भी फॉरेन ट्रिप आएगा, आई विल ट्राई टू अचीव ऑल द फॉरेन ट्रिप्स एंड विद माय टीममेट्स आल्सो. फॉरेन ट्रिप से ज्यादा अभी आज लास्ट डे है 100 पीवी का, जितने लोग भी सुन रहे हैं, दैट्स व्हाई आई एम क्लोजिंग. एक घंटा हो गया है कि आज लास्ट डे है. We will achieve our levels. अभी जो ऑफर है उसको हाथ में जो है उसको जरूर पकड़ना चाहिए. फॉरेन ट्रिप जैसे अनाउंस होगा, दैट्स गुड थिंग, हम उसको भी काम करेंगे. बट अभी 100 पीवी ऑफर चल रहा है, आप अपना लेवल्स इंक्रीज करने का बड़ा अच्छा मौका है इस समय. तो अपने लेवल्स को इंक्रीज कीजिए सभी लोग. इट्स नॉट फॉर पंकज जी, एवरीबडी. थैंक यू पंकज जी बनने के लिए. मिस्टर बलदेव वर्मा जी, आपको एक दिन मैंने याद किया था बट आपको शायद आवाज नहीं आ पाई थी. बलदेव वर्मा जी. ठीक है सर. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग सर. मॉर्निंग सर. आज आपकी आवाज आई है सर. बहुत अच्छा लगा सर, साहब का मोटिवेशन सुन के बहुत अच्छा लगा सर, बहुत मोटिवेशन मिला. बलदेव जी, अगला फॉरेन ट्रिप डॉक्टर साहब के साथ. यस सर. सर यदि सजेंद्र जी, मैं और ग्रीश जी, हम चलो लास्ट ए वन मिनट. सजेंद्र जी, हाउस सुजेंद्र जी, कैसा लग रहा है फॉरेन? बहुत अच्छा सर. आज आपकी एक डाउनलाइन डॉक्टर साहब आपकी टीम में है, प्राउड ऑफ देम, एंड उम्मीद करते हैं कि आप सब मिलके बहुत और अच्छा करें. सो हाउ इज गोइंग? सर नमस्ते जी. नमस्कार नमस्कार. वी हैव यू हैव ओनली वन मिनट. मैं क्या, कैसा लगा आज? पुरानी यादें देखी. बहुत बढ़िया. गुड मोदी केयर मॉर्निंग सभी लोगों को. और आज बहुत अच्छा लगा. डॉक्टर साहब और डॉक्टर मैम ने बहुत अच्छा वो पुरानी यादें ताजे कर दी और बहुत ही अच्छा लगा. हमने थाईलैंड में जो एंजॉय करा था आप सब लोगों के साथ, पूरी टीम के साथ, हमारी जो सारी टीम थी, आप लोगों के मैं थैंक्स करना चाहता हूँ. और आपके लिए सबसे ज्यादा थैंक्स देना चाहता हूँ सर, जिन्होंने हर पल पूरी टीम का ध्यान रखा, साथ दिया. और डॉक्टर साहब के लिए एक बार बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ अपनी तरफ से, अपनी पूरी टीम की तरफ से. उन्होंने बहुत अच्छा मोटिवेशन दिया आज और पूरी जर्नी बताई, जो पिक्स मैं भी नहीं डाउनलोड कर पाया था क्योंकि टाइम कम था, तो आज उन्होंने कर दिखाया. और यही होता है, बहुत अच्छा है. यहाँ पे एकता में बल है और सबको करना चाहिए और डटे रहना चाहिए और सीखना चाहिए. लर्न इज अर्न. बहुत अच्छा. थैंक यू सर. थैंक यू. और एक घंटा हो चुका है. तो आज बहुत एक अच्छा सेशन रहा और ऐसी सेशन अब उम्मीद करते हैं आप सभी के इस साल के अंत तक टाइटल से ज्यादा सबके एक एक लाख चेक के साथ में आपका सेशन देखूं. जितने भी लोग हमारे साथ हैं आज वो एक प्रण लें कि ये जो ऑफर आया है बिल्कुल टाइटल का आया है, बट मैं कभी टाइटल पे बिलीव नहीं करता. मैं अब चाहता हूँ कि अब दिसंबर तक सबके चेक पड़े. जिसका टाइटल अब बढ़ना है वो मेरे साथ मिस्टर राजेश जी हैं, जिनको टाइटल बढ़ाना है. उन्होंने मेरी बात को 2 साल तक माना, अब मैंने उनको कहा कि टाइटल बदलना है. और मैं आप सबको ये कहूंगा, जितने भी हमारे साथ प्लेटिनम प्रेसिडेंशियल एसिडीज हैं, आप अब 1 लाख से पहले रुकेंगे नहीं. तो विश यू दैट. आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ एंड ऑल द बेस्ट. एंड थैंक यू अगेन डॉक्टर मुंद्रा जी एंड डॉक्टर बिट्टू मुंद्रा जी. आप दोनों ने बहुत अच्छा लोगों को इंस्पायर किया. इट्स अ वेरी गुड जर्नी एंड वी आर लकी कि आप हमारे साथ हैं. एंड ऐसे ही लोगों को आप इंस्पायर करते रहिए, लोगों की लाइफ को चेंज करते रहिए. जो गॉड गिफ्ट आपको मिला उसके लिए बहुत बहुत बधाइयाँ.
और ऐसे गिफ्ट दूसरों की लाइफ में भी आए ऐसी मैं उम्मीद करते हैं इन प्रोजेक्ट के थ्रू और आपके एक्सपीरियंस के थ्रू। यस सर, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू सो मच। ओके सर, थैंक यू। ओके लीडर्स, बाय बाय, एंड हम मिलते हैं जल्दी शाम को 5 बजे। आज आपको एक शाम को एक ऐसी जर्नी मिलने वाली है जहां तक मैं उम्मीद कर रहा हूँ, मिस्टर राजीव जैन की जहां तक मैं उम्मीद कर रहा हूँ, पानीपत से हैं, ही इज अ प्लांट हेड, अच्छी जॉब में थे, मोदी केयर को करा छोड़ा और आज बहुत अच्छा कर रहे हैं। अभी उन्हें हार्ट प्रॉब्लम आई, घर में 5-6 महीने बैठे रहे, तब भी पैसिव इनकम एंजॉय करी और आज हस्बैंड वाइफ मिलकर काम कर रहे। तो उम्मीद करता हूँ, अभी तक मैसेज नहीं आया है, बट उम्मीद करता हूँ कि आज उनका सेशन होगा। तो जो लोग प्राइवेट जॉब्स में है एंड ही इज ऑल्सो गुड अर्नर, ही इज 1 लाख सैलरी पे थे वो और उन्होंने छोड़ा, वो क्राउन डायमंड है, बहुत अच्छा कर रहे हैं, वेरी गुड, सेम बिल्कुल इंट्रोवर्ट, कम बोलने वाले, और आज कैसे वो बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, उनकी टीम में आपने देखा होगा, अभी कोरोना के टाइम पे भी 2-2 प्रेजेंटेशंस बने, एक दिल्ली से, एक पानीपत से। तो जितने लोग 5 बजे अपना टाइम ब्लॉक रखें, मिलते हैं आपको एक ब्रेक के बाद, तो ऑल द बेस्ट, एंड आज 100 PV है, अभी भी मौका छूट ना जाए, जितना बढ़ कर सकते हैं और जेन्युइन PV करेंगे तो और अच्छा है। और जेन्युइन मतलब कि हम सिर्फ डायरेक्टर लैग को 17,000 PV से ना करके यदि 33,000 से क्वालिफाई कराएंगे तो आपके चेक में इम्प्रूवमेंट आएगी। और कोरोना के टाइम पे भी हमारी टीम में लोगों ने 40,000-50,000 के चेक अचीव किए, उसके लिए बहुत बहुत बधाई। थैंक यू सो मच लीडर्स, ऑल द बेस्ट, बाय बाय। थैंक यू सर, थैंक यू।